Hello students, in our previous session we have studied about the different types of holozoic nutrition, clear, in which we have studied about the nutrition in amoeba in a very descriptive manner. And today we are going to start about the nutrition in plants, that you know how the plants, they make their own food. That is a very clear the phenomenon which is performed by the plants to in the terms to prepare their own food is known as photosynthesis, clear. So today we are going to discuss about the descriptive methods of photosynthesis, how does it takes place in the plant, and what are the raw materials which are required for this process, that we are going to study in this topic, clear. Okay, next, when we talk about the photosynthesis, so what does photo means light and the synthesis means the production, clear. This is a process in which the plant produces their own food, you know? This is the strategy, this mechanism is associated with the food making process by the plants, clear. So when we talk about the photosynthesis, yahan par aapki bahut important definition aati hai. This is the process by which a plant synthesize their own food from the simple raw materials like the carbon oxide, the carbon dioxide and the water. They are considered as a raw material, and with the help of the sunlight, the plant converts this carbon dioxide and water into its food through a process which is known as photosynthesis. Clear wa point? Let's take a look. जब हम फोटोसिंथेसिस की बात करते हैं तो हम यहाँ पर एक छोटा सा उसका ब्रीफ आउटलुक लेते हैं कि व्हाट इज फोटोसिंथेसिस एंड व्हाट आर द रॉ मटेरियल एंड हाउ डज इट टेक प्लेस, क्लियर. इम्पोर्टेंट पॉइंट है सबसे पहले कि इस फोटोसिंथेसिस के लिए दो रॉ मटेरियल चाहिए. द फर्स्ट रॉ मटेरियल वॉज CO2 दैट वी हैव स्टडीड राइट नाउ. सो द फर्स्ट वन इज CO2, क्लियर, एंड द सेकेंड वन इज वॉटर. Water is absorbed by the root, that is given in this picture. It's very clear कि जो root system है वो soil में से water को reabsorb करते हैं. Some part of water जो moisture की form में air में होता है उसको भी plant use करते हैं, but the majority of plant is absorbed by the root. The second raw material, which is CO2, carbon dioxide, it is present in atmosphere, so the leaf will directly take them from the air through the stomata, which are the tiny pores which are present on the green parts of the plant. Clear? Stem पे भी present होते हैं, but majority में they are present on leaves. तो जो CO2 है, carbon dioxide and the water H2O, they are the two raw materials, inorganic substance हैं जो photosynthesis में use होंगे. Water is absorbed by the root from the soil, whereas CO2 is absorbed by the green parts of the plant through air, from air through their stomata. Clear हुआ point? अब इन दो raw materials को use करके, water and CO2 को use करके, plant जो है वो दो important structure form करेगा, and these two structure, यानी the product of photosynthesis is sugar and oxygen. Clear? साथ साथ में सनलाइट तो हमें पता ही है कि फोटोसिंथेसिस की बात कर रहे हैं. द प्रोडक्शन ऑफ फूड इन द प्रेजेंस ऑफ लाइट, तो फोटोसिंथेसिस में लाइट तो नेसेसरी है. इट कैन बी अगर कोई प्लांट है आप उसको आर्टिफिशियल लाइट में भी रखते तो भी फोटोसिंथेसिस होगा. इट डजेंट मीन कि फोटोसिंथेसिस के लिए सिर्फ सनलाइट ही चाहिए, आर्टिफिशियल लाइट सोर्स भी यहाँ पर काम करता है. तो वी आर टॉकिंग अबाउट कि प्लांट को एक एनर्जी सोर्स की रिक्वायरमेंट होती है, एंड दिस एनर्जी सोर्स इज सनलाइट. तो सनलाइट को एब्जॉर्ब करता है, क्लियर. CO2 को एब्जॉर्ब किया, वाटर को एब्जॉर्ब किया, और उसकी हेल्प से उन्होंने बनाया शुगर एंड ऑक्सीजन, क्लियर. दिस शुगर जो इन्होंने बनाया है, जो केमिकल कंपाउंड इस प्रोसेस में फॉर्म हुआ है, वो प्रोसेस से यूज हो जाएगा फॉर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ द प्लांट. और जो ऑक्सीजन है उसको प्लांट जो है वो बाहर रिलीज कर देगी, क्लियर. अगर जरूरत होती है तो प्लांट इसी ऑक्सीजन को रेस्पिरेशन में यूज कर देती है, अदरवाइज एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन को प्लांट बाहर रिलीज कर देता है ऑक्सीजन को. इसीलिए हम कहते हैं ना कि प्लांट्स आर द एयर प्यूरिफायर्स. क्यों? क्योंकि वो एयर के अंदर ऑक्सीजन के कंटेंट को बढ़ाते हैं थ्रू फोटोसिंथेसिस, एंड सेम टाइम दे आर टेकिंग CO2 ऑल्सो, और दे आर कंज्यूमिंग CO2 इन देयर प्रोसेस फोटोसिंथेसिस. तो दोनों ही केस में ये CO2 का लेवल कम करते हैं और ऑक्सीजन का लेवल एयर में बढ़ाते हैं. तो दैट्स व्हाई दे आर कंसीडर्ड एज एयर प्यूरिफायर्स, क्लियर.
अब आपके पास में ये पॉइंट क्लियर हो गया, तो ऑक्सीजन तो रिलीज हो जाती है एयर में, और जो प्लांट ने जो प्रोडक्ट फॉर्म किया है शुगर, वो यूज होगी उसके ग्रोथ में. तो वी हैव टेकन अ कंप्लीट ओवरव्यू ऑफ फोटोसिंथेसिस, हाउ डज इट टेक्स प्लेस. क्लियर हुआ पॉइंट? गुड. नेक्स्ट वी आर टेकिंग, व्हेन वे जब हम फोटोसिंथेसिस को अगर एक इक्वेशन की फॉर्म में एक्सप्रेस करें, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है जिसको आपको लर्न करनी है. आई होप यू हैव सीन गोन थ्रू, और आपने ये अपनी जूनियर क्लासेस में डेफिनेटली लर्न की होगी. तो सबसे इम्पॉर्टेंट दो जो रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है, उसमें सबसे फर्स्ट होता है कार्बन डाइऑक्साइड, जिसके 6 मॉलिक्यूल्स की रिक्वायरमेंट होती है, एंड देन 12 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर यूज होते हैं. क्लियर? और इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट विच इज एब्सॉर्ब बाय द क्लोरोफिल, दिस रॉ मटेरियल कन्वर्ट्स इनटू ग्लूकोज, विच द फॉर्मूला ग्लूकोज इज C6H12 और O6. क्लियर? तो यहाँ पर 6 कार्बन एटम्स है, 12 हाइड्रोजन एटम्स है, एंड 6 ऑक्सीजन एटम्स है. ठीक है, दिस इज द फॉर्मूला ऑफ ग्लूकोज, एंड देन इट गिव्स 6 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर ऑल्सो एट द एंड ऑफ द रिएक्शन, एंड अल्टीमेटली इट गिव्स 6 मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन. तो आपको मॉलिक्यूल्स के नंबर भी याद होने चाहिए कि CO2 के भी 6 मॉलिक्यूल यूज होते हैं, वाटर के 12 यूज होते हैं, और ग्लूकोज का सिर्फ 1 मॉलिक्यूल फॉर्म होता है, वेयर इज वाटर वापस 6 मॉलिक्यूल रीफॉर्म होते हैं, एंड ऑक्सीजन के 6 मॉलिक्यूल्स बनते हैं जो एयर में रिलीज कर दी जाती है. दिस इज द इक्वेशनल फॉर्म ऑफ फोटोसिंथेसिस. तो यू हैव टू राइट इट डाउन. क्लियर? ये इंपॉर्टेंट इक्वेशन है. नेक्स्ट आता है फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स. क्लियर? जब फोटोसिंथेसिस की हम बात कर रहे हैं, तो हमने कहा कि सनलाइट और कोई भी लाइट जो है सोर्स, उसकी जो लाइट आ रही है उसको एब्जॉर्ब करना होता है. तो दिस लाइट इज एब्जॉर्ब बाय सुटेबल पिगमेंट विच इज नोन एज क्लोरोफिल. क्लियर? यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट द क्लोरोफिल. क्लोरोफिल जो है वो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स है, यानी ये लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं और फिर उसको केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं. द प्रोसेस इज वेरी लेंथी एंड दिस प्रोसेस इज वेरी कॉम्प्लेक्स, विच आर यू गोइंग टू स्टडी इन योर हायर क्लासेस इफ यू आर ऑप्टिंग फॉर बायोलॉजी. क्लियर? सो वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये आपको, बट आप बहुत डिटेल में इसको अपनी सीनियर क्लासेस में ही पढ़ेंगे. क्लोरोफिल के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, लाइक क्लोरोफिल ए, बी, सी, डी, देर आर सो मेनी टाइप्स ऑफ क्लोरोफिल. उसके अलावा बहुत दूसरे पिगमेंट्स भी होते हैं जो लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, लाइक जेंथोफिल है, कैरोटीनॉइड्स हैं. क्लियर? ये पिगमेंट्स भी लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, बट बेसिकली क्लोरोफिल की वजह से जो प्लांट का पार्ट है, जो प्लांट पार्ट जो है क्लोरोफिल कैरी करता है, उसका कलर ग्रीन होता है, क्योंकि जो क्लोरोफिल है दे आर द ग्रीन कलर पिगमेंट्स. आप यहाँ डायग्राम में देखेंगे कि इस तरह से इनकी लोकेशन होती है. आप एक सेल का स्ट्रक्चर देखते हैं, मैंने वही यू टॉक अबाउट अ प्लांट सेल, आपको क्या दिखाई देते? क्लोरोप्लास्ट दिखाई देते. क्लियर? क्लोरोप्लास्ट में आपने ये स्ट्रक्चर देखा होगा, थायलेकोइड एंड ग्रेनाइट, जो आपने 9th के अंदर बहुत डिटेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर स्टडी किया होगा. तो जो थायलेकोइड्स होते हैं, उस थायलेकोइड्स के अंदर आपको ये पिगमेंट दिखाई देता है, विच इज क्लोरोफिल, एंड विद ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ क्लोरोफिल, क्लोरोप्लास्ट का कलर जो है, देखिए आप इस प्लांट सेल में किस कलर का दिखाई दे रहा है? ग्रीन. और जब क्लोरोप्लास्ट के नंबर्स बहुत ज्यादा होते हैं, तो दैट सेल लुक्स ग्रीन. जब बहुत सारी सेल्स जो टिश्यू बना रही है, उसमें अगर क्लोरोप्लास्ट के काउंट बहुत ज्यादा होते हैं, तो द होल टिश्यू एंड देन अल्टीमेटली द होल ऑर्गन विच इज कॉल्ड लीफ. लीफ इज अ ऑर्गन. क्लियर? तो ये जो लीफ है वो टोटल आपको ग्रीन कलर का दिखाई देती है. तो आपको ये पॉइंट क्लियर होना चाहिए कि लीव्स हैं या जो यंग स्टेम होता है, वो वाय दे आर ग्रीन इन कलर, बिकॉज दे कंटेन्स क्लोरोफिल पिगमेंट, एंड विच एवर पार्ट ऑफ द प्लांट इज ग्रीन, वो फोटोसिंथेसिस करने के लिए एबल है, क्योंकि वो सनलाइट को ट्रैप कर सकता है, और उसके साथ में सनलाइट ट्रैप करने के बाद में वो फोटोसिंथेसिस परफॉर्म कर सकता है. क्लियर हुआ? तो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट, द पिगमेंट विच इज यूज टू कैप्चर सनलाइट और एनी एक्सटर्नल सोर्स ऑफ लाइट इज क्लोरोफिल, एंड दे आर ग्रीन इन कलर. ओके, नेक्स्ट वी आर टेकिंग द मेजर स्टेप्स ऑफ फोटोसिंथेसिस. ये आपके बोर्ड का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राइट द स्टेप्स ऑफ फोटोसिंथेसिस, ये पूछा जाता है. क्लियर? तो आपको ये 4 स्टेप्स पता होने चाहिए. सबसे पहला पॉइंट आता है कि जो लाइट है
उसको क्लोरोफिल एब्जॉर्ब करते हैं। द वेरी फर्स्ट इम्पॉर्टेंट स्टेप, यानी क्लोरोफिल नहीं है या सनलाइट नहीं है तो फोटोसिंथेसिस परफॉर्म नहीं होगा। तो द फर्स्ट स्टेप इज द एब्जॉर्प्शन ऑफ सनलाइट इनटू क्लोरोफिल। क्लियर? इस लाइट के एब्जॉर्ब होने की वजह से जो वाटर यूज हुआ था ना, हमने इक्वेशन में वाटर देखा है, उस वाटर का फोटोलाइसिस होता है। इस टर्म को समझना, व्हाट इज फोटोलाइसिस? फोटो मीन्स लाइट एंड लाइसिस मीन्स ब्रेक डाउन। द ब्रेक डाउन ऑफ वाटर इन प्रेजेंस ऑफ लाइट इज नोन एज फोटोलाइसिस ऑफ वाटर। आ रहा है पॉइंट समझ में? फोटोलाइसिस ऑफ वाटर विल अकर व्हेन द लाइट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द स्प्लिटिंग ऑफ वाटर मॉलिक्यूल, और उसी स्प्लिटिंग ऑफ वाटर मॉलिक्यूल प्रोसेस में ही ऑक्सीजन रिलीज होती है। इसलिए आपको एक स्टेप में दिखाई देगा रिलीज ऑफ ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन का सोर्स क्या है? वाटर है। वाटर जब लाइट उस पर गिरती है, एक प्रोसेस है, एकदम हम ये नहीं कह रहे कि हमने पानी को रख दिया और उसके ऊपर जब सन लाइट गिरी या लाइट रेस जब उस पर गिरती है तो वो स्प्लिट हो जाता है। इट्स नॉट लाइक दैट। एक मैकेनिज्म है, जैसा मैंने कहा कि आपको बहुत लेंथी फॉर्म में या बहुत उसको कॉम्प्लेक्स फॉर्म है ये, जिसको आप बहुत डिटेल में अपनी सीनियर क्लासेस में पढ़ेंगे। बट अल्टीमेटली वी आर सेइंग कि जो लाइट एनर्जी एब्जॉर्ब हुई है, दिस लाइट एनर्जी, दिस फॉर्म ऑफ एनर्जी इज यूज फॉर द ब्रेक डाउन ऑफ वाटर एंड एज अ रिजल्ट ऑक्सीजन इज रिलीज। क्लियर? एज वेल एज जो एनर्जी यूज हुई है ना, जो एब्जॉर्ब हुई है फोटोसिंथेसिस में, जो क्लोरोफिल ने एब्जॉर्ब किया है, उस लाइट की हेल्प से जो CO2 है, कार्बन डाइऑक्साइड, विच इज अ रॉ मटेरियल, विच इज एन इनऑर्गेनिक कंपाउंड, इट कन्वर्ट्स इनटू एन ऑर्गेनिक कंपाउंड विच इज नोन एज कार्बोहाइड्रेट। जो हमने देखा शुगर फॉर्म होती है ना, शुगर इज अ कार्बोहाइड्रेट, तो CO2 कन्वर्ट्स इनटू कार्बोहाइड्रेट। क्लियर? जब CO2 और कार्बोहाइड्रेट का भी आपने फॉर्मूला देखा, उसमें CO2 में कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन और ऑक्सीजन दोनों है, और कार्बोहाइड्रेट में कार्बन ऑक्सीजन एज वेल एज कौन है, हाइड्रोजन है। तो जब हाइड्रोजन का ऐड होता है तो रिडक्शन होता है। तो CO2 जब कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट होगा तो उस प्रोसेस में उसका रिडक्शन होगा। दैट्स व्हाई इट इज रिटन हियर, रिडक्शन ऑफ CO2 इनटू कार्बोहाइड्रेट। व्हाई रिडक्शन? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन और ऑक्सीजन है, जब उसमें हाइड्रोजन ऐड होंगे तभी वो शुगर में कन्वर्ट होगा, और एडिशन ऑफ हाइड्रोजन इज नोन एज रिडक्शन प्रोसेस। दैट व्हाई इट इज रिटन हियर कि CO2 रिड्यूस टू फॉर्म कार्बोहाइड्रेट इन फोटोसिंथेसिस। क्लियर हुआ ये पॉइंट? तो देर आर फोर मेजर स्टेप्स ऑफ फोटोसिंथेसिस। द फर्स्ट स्टेप इज एब्जॉर्प्शन ऑफ सनलाइट बाय द क्लोरोफिल। सेकेंड इज विद द हेल्प ऑफ द सनलाइट देर इज फोटोलाइसिस ऑफ वाटर एंड द रिजल्ट देर इज अ रिलीज ऑफ ऑक्सीजन गैस एंड द कार्बन डाइऑक्साइड विल रिड्यूस टू फॉर्म कार्बोहाइड्रेट। क्लियर हुआ ये पॉइंट? तो दिस इज द मेजर स्टेप ऑफ फोटोसिंथेसिस। नेक्स्ट हम ले रहे हैं, फोटोसिंथेसिस में दो स्टेप्स हैं। क्लियर? दो फेजेस हैं। दीज फेजेस आर नोन एज लाइट फेज एंड सेकेंड वन इज नोन एज डार्क फेज। लाइट फेज इसलिए क्योंकि इसको लाइट की रिक्वायरमेंट है, विदाउट लाइट ये प्रोसेस परफॉर्म नहीं हो सकता है। क्योंकि अभी हमने देखा लाइट रिएक्शन में, फोटोसिंथेसिस का फर्स्ट स्टेप क्या था, एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट एनर्जी। क्लियर? अगर लाइट नहीं होगी तो लाइट एनर्जी एब्जॉर्ब नहीं होगी तो प्रोसेस आगे जो है वो आगे कंटिन्यू नहीं हो पाएगा। इसलिए लाइट रिएक्शन इज अ रिएक्शन इन विच लाइट इज हाईली रिक्वायर्ड। डार्क रिएक्शन मीन्स तो क्या होगा, लाइट नहीं रिक्वायर्ड है। यस, डार्क लाइट नहीं रिक्वायर्ड है। डार्क पीरियड का मतलब ये होता है कि ये लाइट को लाइट पे डिपेंड नहीं करता है, बट लाइट के प्रोडक्ट्स, जो लाइट रिएक्शन है ना उसमें जो प्रोडक्ट बने होंगे ना उस पर तो डिपेंड करेगा। आपको बस सिंपल सा ऐसे समझना है कि लाइट रिएक्शन डिपेंड्स ऑन लाइट, वेयर इज डार्क रिएक्शन जो है इट डजंट डिपेंड ऑन लाइट, यानी इसको लाइट की रिक्वायरमेंट नहीं है, डायरेक्टली लाइट की रिक्वायरमेंट नहीं है, बट इनडायरेक्टली इसको वो सारे प्रोडक्ट्स चाहिए होंगे जो लाइट रिएक्शन में फॉर्म हुए हैं। सो इनडायरेक्टली डिपेंड करती है, बट डायरेक्टली डार्क रिएक्शन लाइट पे डिपेंड नहीं करती। तो यू मस्ट नो कि फोटोसिंथेसिस हैज टू स्टेप्स। द स्टेप नंबर वन इज लाइट रिएक्शन एंड द सेकेंड स्टेप इज नोन एज डार्क रिएक्शन। क्लियर हुआ पॉइंट? गॉट इट। लाइट रिएक्शन की हम बात करते हैं। सबसे पहले लाइट रिएक्शन को बहुत डिटेल में स्टडी हिल साइंटिस्ट ने किया था, दैट्स व्हाई इट इज आल्सो नोन एज
Hill's reaction. Clear? Why Hill's reaction? Because it is first studied by the Hill scientist. Clear? Next, it occurs in a grain of thylakoid. What is grain of thylakoid? तो हम यहाँ पर देखते हैं, आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि ये क्लोरोप्लास्ट का डायग्राम है. क्लियर? दो लेयर होती है क्लोरोप्लास्ट में, डबल लेयर, डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड स्ट्रक्चर है. आउटर मेम्ब्रेन होती है एंड देन इनर मेम्ब्रेन, तो ये टू मेम्ब्रेन हो गई. अंदर आपको ये कॉइन लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे विच इज नोन एज थायलेकॉइड. और स्टैक ऑफ थायलेकॉइड यानी बहुत सारे थायलेकॉइड जब एक दूसरे के ऊपर ऐसे अरेंज होकर एक पिलर लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं, दैट इज नोन एज ग्रेनम. क्लियर हुआ पॉइंट? The chlorophyll, they are present in thylakoid. Where they are present? In thylakoid. So the light reaction will occur in the grana of thylakoids. Clear over your point? The light reaction will take place in thylakoid, you can write, or you can write grana. Both the answer will be correct. Clear? Grana, because granal form is formed by the thylakoid itself. देन यहाँ पर एक और स्ट्रक्चर दिखाई देता है, स्ट्रोमा. जो मैट्रिक्स दिखाई देता है ना, यहाँ पर जो लिक्विड भरा हुआ है, जो जो सब्सटेंस यहाँ है, दैट इज नोन एज स्ट्रोमा. डार्क रिएक्शन यहाँ पर होती है. ये आपको जनरली एनसीईआरटी बुक में नहीं दिखेगा. तो जो डार्क रिएक्शन है दैट टेक्स प्लेस इन स्ट्रोमा, वेयर इज लाइट रिएक्शन अकर्स इन थायलेकॉइड. क्लियर हुआ पॉइंट? क्लियर. अब हमने नाम ही सजेस्ट कर रहा है ना, इसका नाम ही क्या है, इट्स अ लाइट रिएक्शन. तो इसके लिए लाइट की प्रेजेंस होना बहुत जरूरी है और ये लाइट में ही परफॉर्म होगा. डार्क में लाइट रिएक्शन नहीं होती है. गॉट इट? क्लियर हुआ पॉइंट? वेरी गुड. नेक्स्ट हमारे फर्स्ट फेज आ रही है डार्क रिएक्शन. डार्क रिएक्शन जैसे हमने अभी पढ़ा, इट डज नॉट डिपेंड ऑन लाइट. इसको लाइट की रिक्वायरमेंट डायरेक्टली नहीं है. डार्क रिएक्शन, डार्क रिएक्शन का दूसरा नाम, जैसे अभी हमने लाइट रिएक्शन का दूसरा नाम हिल्स रिएक्शन पढ़ा, डार्क रिएक्शन का दूसरा नाम है केल्विन बेंसन साइकिल. ये है नाम हमने इनके साइंटिस्ट जिन्होंने इसको सबसे पहले स्टडी किया, इसका जो आउटलाइन दी, जिसकी डिटेल स्टडी करके साइकिल के डिफरेंट स्टेप्स को प्रपोज किया, ये दो साइंटिस्ट थे केल्विन एंड बेंसन. दैट्स व्हाई डार्क रिएक्शन का दूसरा नाम है केल्विन एंड बेंसन साइकिल. गॉट इट? क्लियर. इसका एक और नाम है, दैट इज नोन एज C3 साइकिल. आप फर्स्ट टाइम पढ़ने वाले हो इसलिए आपको पढ़ने में थोड़ी डिफिकल्टी होगी, बट इट इज मैंडेटरी कि आप इस सेशन को 2 से 3 बार रिपीट करिएगा और पैरेलल में अपने नोट्स भी बनाइएगा ताकि चीजें आपको याद रहेंगी. क्लियर हुआ पॉइंट? और एनसीईआरटी को साथ में रेफर करते हुए चलिएगा. तो डार्क रिएक्शन को पहला हमने नाम दिया केल्विन बेंसन साइकिल. क्लियर? क्योंकि ये साइंटिस्ट है जिन्होंने इसको सबसे पहले स्टडी किया है. C3 साइकिल भी इसका दूसरा नाम है. वाई C3? हियर C मतलब कार्बन कंपाउंड. क्लियर? एंड 3 मतलब उस कार्बन कंपाउंड में 3 कार्बन हैं. क्लियर? एक ऐसा कार्बन कंपाउंड विच कंटेन्स 3 एटम्स ऑफ कार्बन. तो उसमें जो इस साइकिल में जो सबसे फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट बनता है ना, दैट स्टेबल प्रोडक्ट नेम इज PGA, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड. एंड ड्यू फॉस्फोग्लिसरिक एसिड इज अ 3 कार्बन कंपाउंड. दैट्स व्हाई इट इज नोन एज C3 साइकिल. एक क्वेश्चन आता है यहाँ पर कि व्हाई डार्क रिएक्शन इज ऑल्सो नोन एज C3 साइकिल, बिकॉज द फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट ऑफ डार्क रिएक्शन इज 3 कार्बन कंपाउंड विच इज अ फॉस्फोग्लिसरिक एसिड ऑल्सो नोन एज PGA. इट्स अ 3 कार्बन कंपाउंड, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज C3 साइकिल. गॉट इट? क्लियर हुआ पॉइंट? तो लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन में आपको डिफरेंस लिखना है. ये आपका इस सेशन बेस एक क्वेश्चन है, डिफरेंस बिटवीन लाइट रिएक्शन एंड डार्क रिएक्शन. क्लियर? ये हमने जो फोटो अभी पढ़ी स्टेजेस, उसको हम यहाँ पर देखते हैं. हमने सबसे फर्स्ट फेज ली थी लाइट रिएक्शन, क्लियर, विच इज अ लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन, यानी उसके लिए लाइट का होना जरूरी है. सनलाइट आया, वॉटर एब्जॉर्ब हुआ थ्रू रूट. क्लियर? इस लाइट की रिएक्शन में इस वाटर से क्या फॉर्म हुआ? ऑक्सीजन बना, जो अभी हमने देखा. और ये ऑक्सीजन का फर्दर कोई काम नहीं, इसलिए प्लांट बाहर रिलीज कर देगा. इस पूरे प्रोसेस में
बहुत इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चर बने. ये जो लाइट एनर्जी है कन्वर्ट हुए दो बहुत इम्पोर्टेंट सब्सटेंसेस में विच आर नोन एज एटीपी एंड एनएडीपीएच. ठीक है, एनएडीपीएच एक हाइड्रोजन डोनर की तरह काम करते हैं. दे आर द एनर्जी रिच कंपाउंड है. इनका फर्दर यूज आप सीनियर क्लासेस में पढ़ेंगे. आप बस अभी जनरल नोटेशन ले लो कि लाइट रिएक्शन में एक तो ऑक्सीजन का फॉर्मेशन होता है और दूसरा एटीपी और एनएडीपीएच सिंथेसाइज होते हैं. क्लियर? एटीपी आपको पता है विच इज द एनर्जी करेंसी ऑफ द सेल विच इज नोन एज एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट. ये दो कंपाउंड इसमें बनते हैं लाइट रिएक्शन में और यही दो कंपाउंड विच आर कॉल्ड एटीपी एंड एनएडीपीएच देखो कौन सी रिएक्शन में यूज हो रहे हैं. केल्विन साइकिल में विच इज कॉल्ड डार्क रिएक्शन एंड इट इज अ लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन जिसको लाइट की रिक्वायरमेंट नहीं है. बट किस पे डिपेंड कर रही है? एटीपी और एनएडीपीएच. जो कब बने हैं? जो बने हैं लाइट रिएक्शन में. इसलिए मैंने ये पॉइंट आगे बोला था कि ये लाइट रिएक्शन पे डायरेक्टली डिपेंड नहीं है बट इनडायरेक्टली लाइट पे डिपेंड है क्योंकि लाइट रिएक्शन में जो प्रोडक्ट्स बनेंगे वो डार्क रिएक्शन में यूज होंगे. गॉट इट? कौन से प्रोडक्ट्स? एटीपी एंड एनएडीपीएच. दे विल बी यूज्ड बाय द प्लांट्स ड्यूरिंग देयर डार्क रिएक्शन विच इज नोन एज केल्विन साइकिल और ऑल्सो नोन एज C3 साइकिल. ठीक है, इस C3 साइकिल में आप देखेंगे कि इन दो प्रोडक्ट एटीपी और एनएडीपीएच को यूज करके दिस CO2 एब्जॉर्ब होती है और वो किसमें कन्वर्ट होती है? CH2ON वर्ड यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है दिस इज सिंपल फॉर्मूला कार्बोहाइड्रेट. क्लियर? अगर यहाँ पर इसकी ऐसे ब्रैकेट में लिखते हैं और बाहर 6 कर देते हैं तो क्या हो जाएगा? C6H12O6. तो CH2NO दैट इज अ सिंपल फॉर्म ऑफ शुगर है. तो CO2 किसमें रिड्यूस हो गई? शुगर में रिड्यूस हो गई. क्लियर हुआ आपको पॉइंट? क्लियर? आपको मैं वापस एक बार रिपीट करूंगी यहाँ पर कि ये जो कंपाउंड हमने पढ़ा, हमने यहाँ पर देखा कि सबसे पहले लाइट रिएक्शन है. लाइट रिएक्शन के अंदर लाइट प्लांट एब्जॉर्ब करता है विद द हेल्प ऑफ फोटोसिंथेटिक पिगमेंट लाइक क्लोरोफिल. वाटर जो है वो एब्जॉर्ब होता है और इट कन्वर्ट्स इनटू ब्रेकडाउन ऑफ वाटर टेक्स प्लेस एंड द रिजल्ट इज द रिलीज ऑफ ऑक्सीजन जो बाहर रिलीज हो जाती है. ड्यूरिंग दिस प्रोसेस यहाँ पर जो लाइट एनर्जी है, लाइट के फोटोन्स हैं, वो किसमें कन्वर्ट हुए हैं? एटीपी एंड एनएडीपीएच, दो बहुत एनर्जी रिच कंपाउंड फॉर्म हुए हैं. ये दो एनर्जी रिच कंपाउंड देखिए आप एरो बता रहे हैं, ये दो एनर्जी रिच कंपाउंड जो है एटीपी और एनएडीपीएच ये बने कहाँ पर है? लाइट रिएक्शन में. ये यूज कहाँ होंगे? डार्क रिएक्शन में यूज हो रहे हैं. इनको यूज करके केल्विन साइकिल में CO2 को रिड्यूस कर दिया जाता है इन फॉर्म ऑफ शुगर. ये शुगर जो बन गई प्लांट में एट द एंड ऑफ फोटोसिंथेसिस, फिर प्लांट इसको अपने ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए यूज करेगा. क्लियर हुआ पॉइंट? क्लियर? ओके. ये जो एटीपी और एनएडीपीएच है ना, ये यूज होने के बाद किसमें कन्वर्ट हो गया? देखो एडीपी और एनएडीपी में. अभी ये वापस लाइट रिएक्शन में एंटर करेंगे और फिर से बनेंगे. ये प्रोसेस चलता रहता है, रुकता नहीं है. एटीपी और एनएडीपीएच बनते भी रहते हैं, यूज होते हैं, फिर से बनते हैं, फिर से यूज होते हैं. तो दिस साइकिल इज कंटिन्यूअसली गोइंग ऑन. क्लियर? नेक्स्ट, C3 साइकिल के अलावा कुछ प्लांट्स जो है एक स्पेशल टाइप का साइकिल पैरेलल टू केल्विन साइकिल शो करते हैं. उस साइकिल का नाम है C4 साइकिल. क्लियर? C4 क्यों? पहले भी हमने C3 पढ़ा जिसमें हमने कहा क्योंकि जो फर्स्ट टेबल कंपाउंड है ना वो 3 कार्बन का है. तो यहाँ पर जो फर्स्ट टेबल कंपाउंड बनेगा वो 4 कार्बन का है जिसका नाम ऑक्सेलो एसिटिक एसिड है. क्लियर हुआ पॉइंट? तो फर्स्ट टेबल कंपाउंड इज अ 4 कार्बन कंपाउंड विच इज नोन एज ऑक्सेलो एसिटिक एसिड. शॉर्ट में उसको बोलते हैं OAA विच इज रिटन हियर. क्लियर? हैचिंग स्लैग क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये साइंटिस्ट है, इन्होंने इसको सबसे पहले स्टडी किया था. जैसे केल्विन बेंसन साइकिल वैसे ही हैचिंग स्लैग साइकिल. क्लियर? आपका एक दूसरा होमवर्क मैं आपको यहाँ पर दे रही हूँ. दूसरा डिफरेंस, पहला आपने लिखना है लाइट रिएक्शन डार्क रिएक्शन के बीच का डिफरेंस एंड सेकेंड यू हैव टू राइट द डिफरेंस बिटवीन C3 एंड C4 साइकिल. क्लियर? C3 साइकिल एंड C4 साइकिल उसके बीच में आपको डिफरेंसेस लिखना है. क्लियर? अब पॉइंट यहाँ पर आया कि जो C4 प्लांट है
वो प्लांट जो C4 साइकिल शो करते दे आर कॉल्ड C4 प्लांट्स, और जो C3 साइकिल परफॉर्म करते दे आर कॉल्ड C3 प्लांट्स। क्लियर? तो ये कार्बन डाइऑक्साइड को किसमें कन्वर्ट कर देते, 4 कार्बन शुगर जो हमने अभी ऊपर देखा ऑक्सलो एसिडिक एसिड में, और फिर वो कंपाउंड कैल्विन साइकिल में एंटर करता है। आपको यहाँ से एक पॉइंट बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि जो C4 साइकिल परफॉर्म करने वाले प्लांट्स है ना, वो C3 साइकिल भी परफॉर्म करेंगे। क्लियर? C4 ऑल्सो एंड C3 भी चलेगा। अभी आपको डायग्राम से क्लियर होगा, C3 साइकिल तो सिर्फ एक ही साइकिल परफॉर्म करते C3, बट जो C4 वाले हैं प्लांट्स वो C4 और C3 दोनों पैरेलल में चलाते हैं। ये जो प्लांट्स हैं ये स्पेशल टाइप के प्लांट्स हैं जो हॉट ड्राई क्लाइमेट्स में ग्रो करते हैं, और प्लस ये C3 प्लांट्स के कंपेरेटिवली बहुत ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं ना, बहुत ज्यादा फूड बनाते हैं। जैसे C3 प्लांट्स ने भी लास्ट में शुगर बनाई, दे विल ऑल्सो मेक शुगर, बट इनका जो परसेंटेज है मेकिंग शुगर का वो कंपेरेटिवली C3 से ज्यादा होता है। ये हॉट ड्राई एनवायरमेंट के अंदर बहुत इजिली सर्वाइव कर जाते हैं, C3 प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। हम जैसे बहुत सारे फूड जो हम खाते हैं वो C4 प्लांट्स ही हैं, जैसे हम कॉर्न खाते हैं, क्लियर, हम जितना भी सीरियल खाते हैं ना, जितने भी अनाज हम खाते हैं, दे ऑल आर C4 प्लांट्स हैं। तो कॉर्न आ गया यहाँ पर एग्जांपल में, पाइनएप्पल, शुगर केन, ये सारे प्लांट्स कौन से हैं? C4 प्लांट्स। C4 प्लांट्स इन द सेंस दे परफॉर्म C4 साइकिल। नेक्स्ट आता देखो, ये है C4, इसको कैम पाथवे के फॉर्म में भी यूज कर सकते हैं। ये सॉरी कैम पाथवे का हो गया, हम इसको यहाँ से देखते हैं। C4 साइकिल थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था इसलिए हमने उस साइकिल को यहाँ पर इंट्रोड्यूस नहीं किया है, लेकिन जब हम कैम प्लांट्स पढ़ेंगे ना तब आपको कैल्विन साइकिल समझ में आएगा, उसको हम अभी लेते हैं। यहाँ देखिए, हमने एक तीसरी मैकेनिज्म ली है, हमने C3 साइकिल लिया, C4 साइकिल लिया, अब हम ले रहे हैं ग्रेसुलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म कैम। ये तीसरे टाइप के प्लांट्स हैं। क्लियर? ये वो प्लांट्स हैं जो सुक्यूलेंट्स हैं। सुक्यूलेंट्स इन द सेंस कि जो बहुत ज्यादा मॉइस्चर होल्ड करके रखते हैं। जैसे कैक्टस देखा है आपने, एलोवेरा की लीफ को हम कट करते हैं तो अंदर हमको जेल लाइक सब्सटेंस दिखता है ना, तो जो प्लांट बहुत लार्ज अमाउंट में वाटर और सॉल्ट स्टोर करके रखते हैं दे आर कॉल्ड सुक्यूलेंट। वो कौन से, जैसे कैक्टस अभी हमने देखा कौन से सिचुएशन में ग्रो करता है, ड्राई कंडीशन में ग्रो करता है। ये लोग भी फोटोसिंथेसिस करते हैं, बट ये जो फोटोसिंथेसिस करते हैं यानी CO2 को जो फिक्स करते हैं वो कब करते हैं, डार्क में यानी लाइट में, लाइट की एब्सेंस में फिक्स करते हैं। इसको अभी हम समझ रहे हैं, बहुत अच्छे से समझना। कैम, क्रेसुलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म इसको नाम दिया गया है। क्रेसुलेशन क्यों बोला गया, क्योंकि जो सबसे पहले इसको स्टडी किया था जिन प्लांट्स में वो क्रेसुलेसी फैमिली के मेंबर्स थे। जैसे ब्रायोफिलम आपने देखा है, कैलांचो ब्रायोफिलम हम अपने घर में ग्रो करते हैं, इनको अभी हम पिक्चर देखेंगे आपको क्लियर हो जाएगा। ये उन प्लांट्स में सबसे पहले स्टडी किया था इसलिए इनको क्रेसुलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म बोलते हैं। ये प्लांट क्या करते हैं, क्योंकि हमने देखा CO2 एब्जॉर्ब किसके थ्रू होता है, स्ट्रोमेटा के थ्रू होता है। क्लियर? अब ये प्लांट्स बहुत ड्राई सिचुएशन में ग्रो कर रहे हैं, जैसे अभी हमने यहाँ देखा बहुत ड्राई हैबिटेट में ग्रो कर रहे हैं। अगर स्ट्रोमेटा ओपन करेंगे तो ट्रांसपीरेशन हो जाएगा जिससे वाटर का लॉस हो जाएगा। क्लियर? अब इन्होंने क्या मैकेनिज्म की, अगर स्ट्रोमेटा बंद कर देंगे तो CO2 कैसे एब्जॉर्ब होगी एयर से फोटोसिंथेसिस के लिए, तो सिचुएशन बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गई। अगर स्ट्रोमेटा ओपन करेंगे तो पानी खत्म हो जाएगा, स्ट्रोमेटा बंद करेंगे तो CO2 नहीं मिलेगा। तो इन्होंने क्या सिचुएशन डेवलप की, इन्होंने एक ऐसा स्ट्रेटेजी डेवलप की कि ये अपने स्ट्रोमेटा को रात में ओपन करते हैं, ओपन सेट नाइट यानी डार्क में ओपन करते हैं, डार्क में ही CO2 ले लेते हैं और उसको स्टोर करके रात में अंदर एक एसिड के फॉर्म में स्टोर करके रख देते हैं, और सुबह जब लाइट आएगी, लाइट रिएक्शन होगी, तब ये CO2 को डार्क रिएक्शन में एंटर करवाएंगे, यानी कैल्विन साइकिल तो होगा ही। C4 साइकिल में भी कैल्विन साइकिल पैरेलल में चलेगा, कैम प्लांट्स में भी या कैम मेटाबॉलिज्म में भी C3 साइकिल पैरेलल में चलेगा। तो ये रात को स्ट्रोमेटा ओपन करेंगे, रात को CO2 ले लेंगे, क्योंकि रात में बहुत हाई टेम्परेचर नहीं होगा, सनलाइट नहीं होगी, तो ट्रांसपिरेशन भी बहुत कम होगा, तो CO2 एब्जॉर्ब होकर रात को स्टोर करके रख दी। नेक्स्ट डे जब लाइट आएगी तो लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करके ATP और NADPH बन जाएंगे,
और ये वाला जो CO2 है इसको केल्विन साइकिल में यूज कर लेंगे, ठीक है। यानी ये जो कैम प्लांट्स है ना, ये प्लांट्स का एक अडेप्टेशन है। इन लोगों ने जिंदा रहना सीखा है और फोटोसिंथेसिस करना सीखा है बिना वाटर को लॉस किए। ये एक स्ट्रेटेजी है कि कैसे वाटर लॉस मिनिमाइज किया जाए और फोटोसिंथेसिस पे भी कोई इफेक्ट ना आए। इसका डायग्राम देखते हैं, ये देखिए। देखो दिन में क्या करते हैं ये, दिन में तो ये स्टोमेटा बंद करते हैं। तो नाइट आया, नाइट में इन्होंने स्टोमेटा ओपन किया और स्टोमेटा के थ्रू CO2 अंदर आ गए। अंदर आते ही स्टोमेटा किसमें कन्वर्ट हो गए, ऑक्सेलो एसिटिक एसिड में। आप देखो ऑक्सेलो एसिटिक एसिड, अभी हमने देखा कितना कार्बन कंपाउंड था, 4 कार्बन कंपाउंड था। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 3 राउंड दिखाए गए, इसका मतलब है कि इसके पास में 4 कार्बन है। आ गया समझ में? ऑक्सेलो एसिटिक एसिड जो अभी हमने आगे पढ़ा HCl सेलेक्ट साइकिल में, OAA, आपको बार बार ये सेशन रिपीट करना होगा क्योंकि बहुत सारी टर्म्स आपके लिए फर्स्ट टाइम आई है, इसलिए इसको कंपल्सरी है कि आप इसको बार बार पढ़ेंगे तभी आपको चीजें लर्न होंगी। रात में CO2 एब्जॉर्ब हुआ, किसमें कन्वर्ट हो गया, ऑक्सेलो एसिटिक एसिड में कन्वर्ट हो गया, वो एक और कंपाउंड में कन्वर्ट हो गया विच इज कॉल्ड मैलेट। इसको आपको याद नहीं रखना है, ये साइकिल आपको सिर्फ समझाने के लिए यूज हुआ है। और इस तरह से जब दिन में लाइट मिलेगी, एटीपी और एनएडीपीएच बन जाएंगे, तब ये CO2 देखो जो ऑक्सेलो एसिटिक एसिड में इंट्रोड्यूस हुआ था वहां से वापस निकल गया और किसमें एंटर हो गया, केल्विन साइकिल में, और क्या बन गया, शुगर बन गई। तो केल्विन साइकिल तो होगा ही, चाहे प्लांट C3 साइकिल हो तो हो गई, C4 साइकिल वाले प्लांट्स हैं तो भी होगा, कैम प्लांट्स हैं तो भी केल्विन साइकिल तो होगा ही। बट पॉइंट ये है कि CO2 को केल्विन साइकिल तक कैसे लेकर जाया जाए, इसके बेस पे ये 2 डिफरेंट मैकेनिज्म आई है। तो जब हम कैम पाथवे की बात करते हैं तो आपको समझ में आ गया, क्योंकि नाइट में इन्होंने अपने स्टोमेटा ओपन किए ताकि ट्रांसपिरेशन तो बहुत कम हो, वाटर लॉस बहुत कम हो और फोटोसिंथेसिस भी हो जाए। रात को CO2 फिक्स करते हैं और दिन में उस CO2 से वो शुगर को फॉर्म करते हैं। क्लियर हुआ? दिस इज क्रेसुलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म पाथवे था, जो ये एनसीईआरटी में नहीं मेंशन है, लेकिन आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम और योर फर्दर सीनियर स्टडीज के लिए बेस है, इसलिए इस टॉपिक को यहाँ पर पढ़ना बहुत जरूरी होता है। क्लियर हुआ पॉइंट? ये है पिक्चर हमने ली है, आपने इस तरह की लीफ अपने घर पे देखी होगी, ब्रायोफिलम की लीफ होती है, वैरायटी है ये, इनकी मार्जिन्स पे ऐसे नए नए प्लांट्स डेवलप होते हैं। तो ये सुक्यूलेंस प्लांट है, ये कैम प्लांट्स है, ये क्रेसुलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म शो करने वाले प्लांट्स है। क्लियर? तो यहाँ पर हम फोटोसिंथेसिस वाला टॉपिक एंड करते हैं। आप इस टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़िएगा, पैरेलल में आप अच्छे से नोट्स बनाइए। जो 2 डिफरेंसेस मैंने कल लिखने के लिए बोले हैं वो 2 डिफरेंसेस भी आप लिख लीजिएगा और अच्छे से इस सेशन को आप 2 से 3 बार देखिएगा, आपको टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आएगा। और अगर टॉपिक नहीं समझ में आता है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए ये टॉपिक। अगर ये अभी क्लियर नहीं होगा तो आपको सीनियर क्लासेस में काफी दिक्कत आएंगी, इसलिए अगर कोई भी डाउट रहता है तो यू कैन डायरेक्टली कंसल्ट मी। और प्लस जैसा मैंने कहा है, नोट्स को पैरेलल में बना देना तो आपका टॉपिक काफी हद तक आपके कंफ्यूजन्स दूर हो जाएंगे। ओके, थैंक यू सो मच।